हेलो एवरीवन, कैसे आप सब। आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल अम्बाला ब्लॉगर मीरा शर्मा पे। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, आज मैं आ रही हूँ एक रिक्वेस्टेड वीडियो करने के लिए। और ये वीडियो मैंने पहले भी कर रखी है, लेकिन इस वीडियो के लिए बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी, तो मैंने सोचा चलो मैं एक बार फिर से करती हूँ। तो ये वीडियो है सीजनिंग की, छींकने की वीडियो है। और ये वीडियो मैं इसके साथ करने जा रही हूँ। ये देखिए जो ग्रास है, ये रिक्वेस्ट मेरे पास आई थी कि आप इस चीज़ से ये वीडियो पूरा करें, ये चैलेंज पूरा करें, तो इससे मैं करने जा रही हूँ। और एक ये है, ये मैंने कागज़ का बनाया है, पेपर का, देखिए। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो मैं ये सीजनिंग चैलेंज करने जा रही हूँ, मैं बच्चों से रिक्वेस्ट करूँगी या उनके मम्मी पापा से भी रिक्वेस्ट करूँगी कि वो इस बच्चों को ना करने दें, या बच्चे इसको देखकर ना करें, क्योंकि ये उनके लिए हानिकारक हो सकता है। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं वीडियो अपना। तो सबसे पहले मैं इससे कोशिश करके देखती हूँ कि मुझे छींक आती है कि नहीं आती है। अभी तो ठीक नहीं आई है मुझे, एक बार फिर से कोशिश करती हूँ मैं। तो इस नाक में तो मेरे छींक आई नहीं है, मैंने कोशिश करके देख लिया। अब इससे देखते हैं कि आती है कि नहीं। तो इस वाले नाक से तो आ गई है। तो घास का जो चैलेंज था वो तो मेरा पूरा हो गया है। अब इससे पूरा करके देखती हूँ। तो चलिए फिर इससे देखते हैं छींक आती कि नहीं। तो पेपर के साथ में भी छींक आ गई है मुझे। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी, आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये सीजनिंग चैलेंज कैसा लगा, मैंने चैलेंज पूरा करा है या नहीं करा है। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। थैंक यू सो मच।